अगर आप सूखी खांसी और कफ से बहुत परेशान रहते हैं तो ये नुस्खा आपके लिए किसी जादू से कम नहीं है। सबसे पहले एक बड़ा टुकड़ा अदरक का ले और उसे बीच से काट दें। अब उस आधे अदरक को हल्का हल्का गैस पे सेके जब तक वो थोड़ा काला ना हो जाए। अब उस अदरक पर थोड़ी सी विक्स लगाएं और ध्यान रहे कि अदरक थोड़ा गर्म हो ताकि विक्स पिघलकर ढंग से लग जाए। अब उस विक्स लगी अदरक को बच्चे या बड़े दोनों के गले पर हल्का हल्का 5 से 10 मिनट तक रगड़ें। इससे गले की जकड़न दूर होगी, मांसपेशियों को रिलैक्स मिलेगा, खांसी से तुरंत आराम मिलेगा। ये बहुत पुराना और असरदार नुस्खा है जिसे आप 2 से 3 बार दिन में कर सकते हैं। खांसी और कफ ने आपकी जान ले रखी है तो इसे जरूर ट्राई करें और इसे आप सभी को बता दें।